सर वाई डू कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स डिक्रीज एज वी गो फ्रॉम स्पीशीज टू किंगडम? परफेक्ट. हमने भी स्टडी स्टार्टेड विथ हायरार्कीज, वी स्टार्टेड विथ लिविंग वर्ल्ड. हमने वो हायरार्कीज पढ़ी, लिविंग नॉन लिविंग का हायरार्की पढ़ने के बाद मैंने आपको नॉन लिविंग का पार्ट बायोमोलिक्यूल बताया एंड आई टोल्ड यू कि हम उसको स्टार्ट करेंगे. बट उसके पहले जो लिविंग और नॉन लिविंग का डिफरेंस मैंने आपसे शेयर किया, फिर लिविंग के कैरेक्टर्स मैंने आपसे शेयर किए. चार कैरेक्टर मैंने गायत्री मैडम बताए थे. व्हाट वर दीज कैरेक्टर्स? सर मेटाबॉलिज्म, कॉन्शियसनेस, देन मूवमेंट, रिप्रोडक्शन, ग्रोथ. आई टोल्ड यू ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, कॉन्शियसनेस एंड मेटाबॉलिज्म. एंड द मेटाबॉलिज्म वॉज ओनली द कैरेक्टरिस्टिक फीचर विदाउट एनी एक्सेप्शन. परफेक्ट. यस सर. सर सो when as the features we are not expected to include growth. Growth we were not including because growth internal external might be there. Consciousness, coma person can be is living but unconscious. Reproduction, there are so many living beings, those who can't reproduce, you know, but only the metabolism, because know the living is without metabolism and know the non-living having metabolism. Perfect. Yes sir. Yes sir. Thank you sir. After that we started with this hierarchy and biosystematics. Biosystematics, the systematic approach to biodiversity. Biodiversity, different types and kinds of living beings. To study, we studied their different tools, taxonomy, classification, nomenclature. Then we undergone binomial system of nomenclature. So many things we learned. And then we came to an hierarchy in which the question was, when we move from bottom to top, from species to kingdom, the characters in common decreases. And when we move from kingdom to species, characters in common increases. So I was expecting an answer. Anyone raise your hands first? Gayatri, tell me. Sir, so while doing the classification, like if there is, there will be from species to kingdom, so more and more characteristics will be added to make it more and more specific. So as we go from species to kingdom, the number of common characteristics will go on decreasing. So can I give you an example? Yes, yes, you can. So like all dogs will, regardless, all species of dogs will come under their genus Canis. But this genus will come under the family Canidae. Now Canidae will also include, yes sir, it will come under the family Canidae. It will also include bulls. So there are less characteristics in common. Now can... That I agree. Characters in common decreases when we move from species to kingdom, because there are simple explanation Gayatri aisa tha ki there are more than one species in a genus, there are more than one genera in the family, there are more than one family in the class, there are more than one class in phylum, and there are many phylums in a kingdom. Agree? Yes. So hum graph aisa ja rahe hain. और जब ग्राफ ऐसा जा रहे हैं तो कैरेक्टर्स इन कॉमन डिक्रीजेस, और जब ऐसे आते हैं तो कैरेक्टर्स इन कॉमन इंक्रीजेस. परफेक्ट. यस यस सर. आई होप एवरीवन इज गेटिंग दिस फैक्ट. एंड जीनस मैंने दो टाइप के बताए थे, मोनोटाइपिक एंड पॉलोटाइप पॉलीटाइपिक. परफेक्ट. यस यस सर. यस यस. टुडेज लास्ट चैप्टर, लास्ट टॉपिक फॉर दिस चैप्टर, टैक्सोनॉमिकल टूल, इज इट? यस सर. Taxonomical tools. Keep adding taxonomical tools. In which the first tool is, what is given in NCERT? Herbarium. Point number one for herbarium. Useful in plant specimen. Useful in plant specimen. Perfect. Yes, sir.
पॉइंट नंबर टू ट्राइड लिखते चलेंगे प्रेस्ड एंड प्रिजर्व ड्राइड प्रेस्ड एंड प्रिजर्व परफेक्ट और ये किसके हिसाब से प्रिजर्व किए जाते हैं प्रिजर्व एज पर जो प्रिजर्वेशन होता है वो किसके हिसाब से होता है एज पर यूनिवर्सली एक्सेप्टेड सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन एज पर यूनिवर्सली एक्सेप्टेड सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन परफेक्ट जो भी उस समय जो भी क्लासिफिकेशन करना होगा उस समय जो एक्सेप्टेड सिस्टम होगा उसके हिसाब से उसको प्रिजर्व किया जाएगा परफेक्ट हर्बेरियम शीट्स शीट्स इंक्लूड्स शीट्स में क्या क्या होना चाहिए मैं यहां लिखता हूं शीट्स में क्या क्या इंक्लूड होना चाहिए है ना शीट्स में इंक्लूड होना चाहिए इंफॉर्मेशन कैसा डेट Place of collection, name of collector, time भी लिख देता हूं time, date, place of collection और name of collector, perfect? Yes sir. Yes, sir. और क्या होना चाहिए इसमें इंग्लिश एंड बॉटनिकल नेम इंग्लिश लोकल एंड बॉटनिकल नेम भाई क्योंकि रीजनल लैंग्वेज अलग अलग हो सकती है ना तो लोकल नाम उसका क्या है उसका इंग्लिश नेम कॉमनली एक्सेप्टेड लैंग्वेज में नाम क्या है उसका साइंटिफिक नेम क्या है ये तीनों चीजें उसमें लिखी होनी चाहिए परफेक्ट और इसीलिए इसको कहते हैं क्विक रेफरल सिस्टम रेफरल सिस्टम परफेक्ट ये तो हो गया हर्बेरियम सेकेंड टूल इज बॉटनिकल गार्डन सेकेंड टूल इज बॉटनिकल गार्डन इसमें क्या था ड्राइड और प्रेस्ड इसमें क्या है कलेक्शन ऑफ बोलिए Alive specimens. Live plants. Living structure या living ones. Definitely living ones लिखने से living plants से लिखूं तो ज्यादा better है क्योंकि botanical garden है ना इसमें भी क्या करना पड़ेगा Each plant, छोटे छोटे सेंटेंस है बच्चों बहुत भारी वो आएगा इसमें Each plant must be labeled with what? With this English local and botanical name. Perfect. उसका भी नाम लिखा होना चाहिए यार Famous botanical garden दिया है NCERT में कौन सा दिया है New England. Famous botanical garden. Arpit भाई सुन रहे हैं कि नहीं आप Arpit? Yes sir. और है वो England. लेकिन India का भी एक दिया हुआ है यार कौन सा? Indian botanical garden. Indian botanical garden. Perfect. Indian botanical garden हावड़ा, ना? कोलकाता. और क्या दिया है नेशनल बॉटनिकल एनबीआरआई लखनऊ एनबीआरआई लखनऊ यूपी ये इंफॉर्मेटिव है अब इसमें लॉजिक यदि कोई वाकई सीरियसली नींद नहीं आ रही होगी और पढ़ रहा होगा तो वो मुझे बता सकता है
why we need time, date and place of collection. Logic to ye tha. Anyone? Can you tell me why time, date and place of collection is needed? Collector to theek hai bhai, chalo jisne collect kiya usko, lekin mujhe to bataiye why time, date and place. Tab tak main teesra likhta hu. Boliye, sochiye aur mujhe bataiye. Anyone? Logic lagao bhai. Can I tell? Sir, me. Sir, with time, sir, with evolution also matters. Please bolo. Mukti bolo. Sir, with time, evolution also matters. No, not at all. Sir, may I try? Boliye, boliye. Sir, because different plants will give fruits and flowers in different seasons. So whether they are they included or not. नहीं भाई, लेकिन एक प्लांट, एक ही प्लांट उसका मैंने आज कलेक्ट किया हो या मैं रेनी सीजन में कलेक्ट करूं, क्या ही फर्क पड़ेगा? सर मैं आंसर कौन कहना चाह रहा है? एजी, एजी कौन है? अर्पित, एजी कौन है? आयुष. हाँ आयुष बोलिए. सर फॉर सर्वे और फॉर प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन or to check how much is the increase in the species or decrease. Okay, main samjhata hu, simple hai, thoda sa logic laga. Kaun bolna chah raha hai, bolo. Prajak, Ishita. Bolo sir. If the species goes extinct in the future, then we will know that when it was not extinct. Wo to bhaiya fossil se pata lag jayega. Nahi sir, Ishita hoti hai. Sir, and also they act as evidences, and also due to this date and time we can calculate their age, and these will be useful for research. Madam, age can be calculated by fossils only. चलिए मैं बताता हूँ. मैंने कहा ना systematic approach करनी है. अब systematic approach करनी है, can you imagine कि मैं सिर्फ ये देख कर कि मैंने कौन सा plant किस season में collect किया है, मैं उस जगह का वेदर बता सकता हूं, मैं उस जगह का वेदर बता सकता हूं, मैं उस जगह का क्लाइमेट बता सकता हूं. इफ आई एम नोइंग द डेट एंड प्लेस एंड टाइम. भाई मैंने यदि कोंकण रत्नागिरी के आसपास से कोई प्लांट कलेक्ट किया है जो नासिक में नहीं मिल रहा है, क्यों नहीं एप्पल की खेती मध्य प्रदेश में हो रही है, क्यों नहीं जो पाम ट्रीज हैं वो राजस्थान में मिल रहे हैं. तो प्लेस तो इसलिए जरूरी है क्योंकि मैं उसका वहां का एटमॉस्फेयर बता सकता हूं कि यहां मरीन वाटर है, सॉल्टी वाटर है, पाम ट्रीज को सॉल्ट चाहिए है क्योंकि उसमें सोडियम पोटेशियम वाटर होता है. लेकिन टाइम से मुझे ये पता चल जाता है कि यदि मैंने एक लीफ 2:30 बजे कलेक्ट की है और एक लीफ मैंने 7 बजे कलेक्ट की है, तो मैं ये बता सकता हूं उस टाइम से कि वहां की क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसी होंगी. सी, नॉट इन बायोलॉजी, इन ज्योग्राफी, क्लाइमेट एंड वेदर आर टू डिफरेंट थिंग्स. क्लाइमेट होता है वहां का परमानेंट, वेदर होता है वेरिएबल. मैंने अभी कहा है कि यार बदली आ रही है, बहुत क्लाउडी क्लाउडी सा हो रहा है, ये वेदर बोल रहा हूं. लेकिन नासिक का क्लाइमेट मोर और लेस फिक्स, क्योंकि क्लाइमेक्स इज अ फिक्स एंटिटी, क्लाइमेट, वेयर एज वेदर इज अ चेंजेबल एंटिटी. तो मुझे पता तो रहे कितने बजे की बात है. अनदर वे समझिए, मुझे आपको ये समझाना हो कि एक पर्टिकुलर किसी क्लाइमेट में या पूरी बायोडाइवर्सिटी, ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी, मुझे ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी, रॉबर्ट मे साहब थे वो पढ़ेंगे आपको, रॉबर्ट मे ने पूरे ग्लोब की बायोडाइवर्सिटी का एस्टिमेशन कैसे लगाया होगा, मतलब प्रैक्टिकली टफ. एक पूरे ग्लोब पर यदि आप मुझसे पूछें तो पूरे ग्लोब का, यार मैं यदि सेंट्रल लाइन पर इंडिया में रह रहा हूं, मुझे नहीं समझ में आया उन्होंने यहाँ की पोलार, नॉर्थ पोलार और साउथ पोलार,
साउथ पोल पर कैसे बायोडाइवर्सिटी पता कर ली होगी, मतलब वाकई अनप्रेडिक्टेबल एवरीथिंग। उन्होंने चलो सब टेम्परेट रीजन की कैसे पता लगा ली होगी, उन्होंने सब ट्रॉपिकल की कैसे पता, ट्रॉपिकल को चलो मैंने मान लिया, ये ट्रॉपिकल रीजन मैंने मान लिया, इस ट्रॉपिकल रीजन की तो उन्होंने पता लगा ली होगी, घूम लिए होंगे, सर्वे कर लिया होगा, अपने पूरी जिंदगी लगा दी होगी, सब काउंट कर लिया होगा। हाउ कम ऑन ग्लोब्स? और यहाँ के भी बोलना उतना आसान लग रहा है बोर्ड पर, एक शहर की बायोडाइवर्सिटी काउंट करना तकलीफ, नासिक की बायोडाइवर्सिटी में आपको बोल दो तो क्या करोगे, क्या साल भर जिंदगी भर अपनी नासिक में बायोडाइवर्सिटी काउंट करते रहोगे? तो रॉबर्ट मेने क्या किया होगा, रॉबर्ट मेने इन टूल्स की सहायता से देखा होगा कि कहां की लीफ कितने बजे किस क्लाइमेट में मिली होगी। अच्छा ऐसा क्लाइमेट है इसका, तो पूरे ग्लोब पर ऐसे क्लाइमेट कितने हैं, 23। मान लेते हैं एक जगह का उनको पता लगा कि यार इस एरिया का क्लाइमेट जो है एक्स क्लाइमेट है, और ऐसे पूरे ग्लोब पर क्लाइमेटिक कंडीशंस 23 है, तो जो कुछ है डाटा इसका होगा इंटू 23। फिर उन्होंने पता लगाया कि यार यहां पर हिमालय रीजन जो है, हिमालय रीजन और ये टेम्परेट रीजन, ये वाला मोर और लेस सेम, तो यहां पर यदि वाई डाइवर्सिटी है और ऐसे टोटल ग्लोब पर 5 एरियाज हैं, तो वाई इंटू 5 वो सब दूर थोड़ी क्या होगा। तो क्लाइमेटिक कंडीशंस को जानने के लिए जरूरी होता है कि आप उसका टाइम लिखें, उसका प्लेस लिखें, डेट तो फिर भी ठीक है क्योंकि सीजन पता लगता है किस डेट में ये स्ट्रक्चर था, उसी डेट में उसको थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाएगा और बायोडाइवर्सिटी का एक एस्टिमेशन लगाया जाएगा। परफेक्ट बायोडाइवर्सिटी कैन नॉट बी एस्टिमेटेड और कैन नॉट बी कैलकुलेटेड, in fact only estimated. So for that purpose my dear, what we need, the time and date and place. Agree? Everyone agree? Yes sir. चलिए म्यूजियम की बात करते हैं, म्यूजियम की बात करते हैं बच्चों। तो ये म्यूजियम स्कूल कॉलेजेस में होते हैं, है ना, इसमें भी क्या होता है, प्रिजर्व एनिमल्स एंड प्लांट्स। प्लांट्स दिया है कि एनसीईआरटी में कि नहीं दिया है, यस सर प्लांट्स इज गिवन बट ओनली फ्यू लाइक टोन्स ऑफ जिम्मी। तो म्यूजियम किसी का भी हो सकता है, वो बॉटनिकल गार्डन लाइव है, हर्बेरियम डेड और प्रेज्ड है, और ये म्यूजियम में उसको फॉर्मेलिन में रखा जाता है। कौन से फॉर्मेलिन में रखते हैं, जार में रखते हैं, हम लिख लेते हैं फॉर्मेलिन जार्स, और कॉन्सेंट्रेशन में लिख देता हूं 40% फॉर्मेलिन में प्रिजर्व करके रखते हैं ताकि एज इट इज पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म, पूरा का पूरा प्लांट भी स्टोर किया जा सकता है प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन के साथ, है ना। और ऐसी तो ममीज रखी गई इजिप्ट में, इजिप्ट में ऐसी तो ममीज रखी गई, उसमें क्या भरे गए, स्पाइसेस वगैरह भरकर बॉडी को स्टफ्ड किया गया, एज इट इज प्रिजर्व कर लिया गया। बट ममीज एक अलग कहानी है ना, उसको इसमें अपन बिल्कुल नहीं डालेंगे, ठीक है। इसमें ये कह रहे हैं कि इंसेक्ट को किसमें रखते हैं, इन इंसेक्ट बॉक्स, इंसेक्ट को इंसेक्ट बॉक्स में रख दिया जाता है, क्या करके रखते हैं, किलिंग और पिनिंग। अब किलिंग और पिनिंग क्या होती है, ये अब एक्सपेरिमेंट आप लोगों के समाने में तो बिल्कुल नहीं होंगे क्योंकि एनवायरमेंटलिस्ट ने ये सब सिलेबस से हटा दिया है, लेकिन हम लोगों ने जब एक्सपेरिमेंट किए तो कॉकरोच को पकड़कर पीछे से खोलकर उसके पैरों को जैसे ऐसे लटका दिया जाता है फ्रॉक को, यहां पर पिन कर दी जाती है, यहां पर पिन कर दिया जाती है, और ऐसा एक वैक्स के बॉक्स में रख दिया ताकि यहां से डिसेक्शन करके आप उसका इंटरनल स्ट्रक्चर देख सकें। आई डिड इट फॉर फ्रॉग एंड स्नेक, है ना, उसको पहले बेहोश करना, फिर यहां से स्टडी करना, फिर स्टिचेस लगा के उसको वापस स्टिचेस लगा के पानी में छोड़ देना, तो वो जिंदा रहता है, स्टडी भी हो जाती है और एनिमल मरता भी नहीं। बट यदि आपने कहीं पिन कर दिया, उसके हार्ट में पंक्चर कर दिया, तो फिर मुश्किल है दोस्त, है ना, फिर तो मर जाएगा। बट फाइन, किलिंग और पिनिंग करके स्टडी कर ली जाती है, 40% सॉल्यूशन में रख दिया जाता है। बड़े जो एनिमल्स होते हैं उसको क्या किया जाता है, स्टफ किया जाता है, लार्जर एनिमल्स आर प्रिजर्व बाय स्टफिंग, है ना। और इसमें इसमें लिख दिया है
he also has skeleton. Perfect. Perfect. Next point क्या है अपना? What is given next in NCERT? I think national parks या zoological parks दिए होंगे. Zoological parks. Zoological parks. Zoological parks. Zoological parks जाहिर सी बात है. यहाँ पर क्या होता है zoological parks में? Protected environment. Animals are kept in a protected environment. Perfect. Yes, sir. और यहां कोशिश क्या की जाती है? Behavioral study. Behavioral studies को क्या कहते हैं बच्चों? Ethology, not ecology, ethology, E-T-H-O-L-O-G-Y, ethology. और मैं इसमें additional आपको बता देता हूं, मैं additional बता, यहां पर visit किया जा सकता है, तो यहां पर मैं आपको इसकी दो categories बता देता हूं, national parks, and national sanctuaries. नेशनल पार्क एंड नेशनल सेंचुरीज. और ये अजीब सी स्थिति है कि आप में से कितने लोगों ने नेशनल पार्क और सेंचुरीज देखी होगी. गर्मी की छुट्टियों में इधर उधर घूमने जाते हैं हम, लेकिन कभी नेशनल पार्क और नेशनल सेंचुरीज नहीं जाना चाहिए. मैं बताता हूं, नेशनल पार्क क्वाइट लार्जर, देखते चलेंगे मेरे साथ, एज कंपेयर टू दिस स्मॉलर, एज कंपेयर टू, बड़ी छोटी ये भी नहीं होती, बट एज कंपेयर टू दिस स्मॉलर. नेशनल पार्क्स में आप केवल एनिमल्स के लिए जाते, यहां पर सेंचुरीज में एनिमल्स प्लस प्लांट्स, दोनों में कंजर्वेशन तो डेफिनेटली कंजर्वेशन तो है ही, वो तो कॉमन है, लिखने की जरूरत नहीं. ये भी कंजर्वेशन के लिए बनाए जाते हैं, ये भी कंजर्वेशन के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन यहां पर नो रिसर्च और यहां रिसर्च, मतलब रिसर्च का पर्पज यहां पर होता है सेंचुरीज में, यहां पर नहीं होता. परफेक्ट? यस सर. परफेक्ट. तो ऐसे कुछ डिफरेंसेस होते हैं पार्क्स और सेंचुरीज में, और इन सबसे बड़ा एक होता है जिसे लिखने की जरूरत नहीं है, बायोस्फीयर बोलो रिजर्व, जो यूजुअली ऐसा कहते हैं कि एंटरटेनमेंट के लिए होता ही नहीं, मतलब आपके मनोरंजन के लिए, घूमने के लिए, विजिट करने के लिए नहीं होता. ये दोनों तो होते हैं, ये होते ही नहीं यार, रिसर्च एब्सोल्युटली रिसर्च होती है इन जनरल. तो हमने तो ये पकड़ लिया जूलॉजिकल पार्क्स में. और अब यहां पर दो वर्ड्स आएंगे बच्चों, दो वर्ड्स क्या आएंगे, एक आएगा इन विट्रो और एक आएगा इन वीवो. इन विट्रो मतलब होता है आर्टिफिशियल, इन अ टेस्ट ट्यूब आउटसाइड द नेचुरल एनवायरनमेंट. इन विट्रो, इन टेस्ट ट्यूब, आउटसाइड द बॉडी, इन एन आर्टिफिशियल मीडिया, नॉट इन नेचुरल मीडिया. आर्टिफिशियल मीडियम और ये होता है नेचुरल. अब मैं आपसे पूछूं कि मेरे घर एक एक्वेरियम रखा है, मेरे घर एक एक्वेरियम रखा है, प्रसन्ना, प्रसन्ना, श्रेया, समीधा, वैष्णवी, स्वराज, अदिति, काव्या, मेरे पास एक एक्वेरियम रखा है. व्हाट डू यू थिंक, एक्वेरियम इन विट्रो कंडीशन है कि इन वीवो कंडीशन? विट्रो. इन वीवो. इन विट्रो. इन विट्रो. इन विट्रो. इन विट्रो. क्योंकि वो मैंने घर में कांच केस में रखा हुआ, वही मैं यदि पॉन्ड वाटर में देख रहा होता, वही फिश जो मेरे घर पर है, वही फिश पॉन्ड वाटर में देख रहा होता, तो वो क्या होता? इन वीवो. इन वीवो. मैं कह रहा हूं कि यदि मैंने टाइगर को घर पे लाकर रखा है या जू में रखा है, तो मैं क्या कर रहा हूं?
In vitro. फॉरेस्ट में होता तो क्या होता? In vivo. तो ऐसे ही इसको कहते हैं, इन सीटू और एक्स सीटू। यदि आप किसी को उसको उसके नेचुरल एनवायरनमेंट में रख रहे हैं, इन सीटू और एक्स सीटू, यदि आपने मान लेते हैं भैया हॉस्टल में रह रहे हैं, घर से दूर, जो नेचुरल होम है उससे दूर, लेकिन वैसा ही घर, घर से दूर लेकिन वैसा ही घर, यानी टाइगर को रखने के दो तरीके। टाइगर को आप नेशनल पार्क में रखिए, खुला छोड़िए, जो उसको खाना है, जिसका शिकार करना है वो करे, बट एक एरिया में रखा है आपने, केयर करने के लिए, कंजर्व करने के लिए एरिया में रखा, और दूसरा आपने उसको केज में रखा है। तो जो केज में रखा है वो क्या है? इन विट्रो। और आपने उसको नेचुरल एनवायरनमेंट में रखा है तो क्या रखा है? इन विवो। परफेक्ट। ये आपको पता लगाना पड़ेगा कि क्या होता है। जैसे कुछ होती है नेचुरल लेक्स और कुछ होती है आर्टिफिशियल लेक बनाई जाती है, कुछ होते हैं नेचुरल पॉन्ड्स, कुछ होते हैं आर्टिफिशियल पॉन्ड्स। तो बच्चों कुल जमा ध्यान रखिए, जैसे टेस्ट ट्यूब बेबी होती है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, नेचुरल नहीं हो रहा है, वो टेस्ट ट्यूब में फर्टिलाइज करवाया जा रहा है स्पर्मोरो को, आर्टिफिशियली आउटसाइड द बॉडी, नॉन नेचुरल एनवायरमेंट। व्हाट इज दैट? इन विट्रो। कोई नेचुरली कोई नेचुरल कोर्स में होता, यूटरस के वहां पर एम्पुला में फर्टिलाइज हो रहा होता, तो व्हाट इज दैट? In vivo. Got my point? Yes, sir. Perfect. अब लास्ट बचता है बच्चों keys. केवल एक लास्ट का कंसेप्ट बचता है keys. उसको मैं ऊपर लिख देता हूँ क्योंकि नीचे जगह नहीं है, तो अपना बोर्ड पूरा कवर हो जाएगा। Keys. Taxonomic keys. अब taxonomic keys की जहां तक बात है, point number one. Identification of plants and animals. Based on similarity and dissimilarity. Based on similarity and dissimilarity. Perfect. Yes, sir. चलिए अब सवाल ये उठता है कि कीज क्या होती है, कैसी होती हैं कीज और किस बेस पर इसमें किया जाता है, कैसे आइडेंटिफिकेशन करते हैं, है ना? एक सेंटेंस में लेता हूं बच्चों, एक सेंटेंस मैंने लिया जिसको मैंने कहा लेड मैंने लिया, वेदर मूवेबल और नॉट। ये क्या हुआ, मुझे टैक्सोनॉमिक स्टडीज के दौरान एक ऑर्गेनिज्म मिला, ये ऑर्गेनिज्म मिला मुझे, मैंने इसके लिए किसको किस में क्लासिफाई करूं, टूल करना है ना, मुझे टूल का इस्तेमाल करना है, तो की इज अ टूल ना, उसकी स्टेटस में सोच रहा हूँ किसको किस में डालू, एनिमल में डालू, प्लांट में डालू, एल्गी में डालू, फंगस में डालू, मैं देख रहा हूं, मैंने इसको थोड़ा सा फोर्स लगाकर देखा, क्या ये खुद से मूवेबल है, क्या इसमें कॉन्शियसनेस है, तो मैंने एक सेंटेंस लिया वेदर इट इज मूवेबल। अब यदि दोस्त मैंने एक सेंटेंस लिया तो उसको कहते हैं मैंने लीड लिया है, वो लीड जिसके दो ही ऑप्शन है, यस और नो, वेदर इट इज मूवेबल, बोलिए यस और नो। नो। मान लिया, तो मैंने मान लिया कि भैया ये एनिमेलिया तो नहीं, परफेक्ट। यस सर। अब मैंने कहा फिर दूसरा लीड लगाया, क्या लोकोमोशन है, क्योंकि लोकोमोशन यदि होता तो वो एनिमल होता, और लोकोमोशन नहीं है लेकिन मूवमेंट है तो प्लांट में मूवमेंट तो होता है, अग्री? यस सर। प्लांट मूव तो करता है ना, लोकेट मतलब लोकोमोशन नहीं करता बट मूवमेंट तो करता है ना, यस। तो बेस्ड ऑन सम लीड which has only two options, yes or no,
मतलब हैविंग ओनली डू इट आंसर्स यस और नो. तो जिसके केवल दो ही एस्पेक्ट हो, इधर हेड और टेल, इधर यस और नो, ऐसे किसी लेड के दो ऑप्शंस को कहते हैं कपलेट. ऐसे किसी दो लीड के ऑप्शन को कहते हैं दोस्तों क्या, कपलेट्स. परफेक्ट. और ये जो कीज है, दो टाइप की कीज हो सकती है, इंटेंडेड की और ब्रैकेटेड की. इंटेंडेड की और ब्रैकेटेड की, ठीक है, मैं दो पॉइंट बना दूं, इंटेंडेड की और ब्रैकेटेड की. इंटेंडेड और ब्रैकेटेड, समझते हैं, सिंपल है एकदम, कोई बड़ा भारी कंसेप्ट नहीं है. इंटेंडेड और ब्रैकेटेड. ब्रैकेटेड मतलब जिसके लिमिटेड ऑप्शंस, ब्रैकेटेड मतलब जिसके लिमिटेड ऑप्शंस. लाइक मैंने कहा वेदर दे हैव सर्कुलेटरी सिस्टम, अब यस और नो नहीं हो सकता यार, क्योंकि सर्कुलेटरी सिस्टम तो उनमें भी होता है जिनमें ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम, उनमें एक कैविटी में ब्लड जमा हो जाता है और सारे ऑर्गन वहां से ले लेते हैं. अब कुछ में सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं है लेकिन कैनाल सिस्टम है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम है. तो मैंने कह दिया कि सर्कुलेटरी तो है बट ब्लड का नहीं है, ब्लड का तो है बट प्लाज्मा नहीं है, प्लाज्मा तो है लेकिन आरबीसीज नहीं है, आरबीसीज तो है लेकिन पिगमेंट नहीं है. अब यार उसके ऑप्शन बढ़ते ही जा रहे हैं. तो एक ऐसा लीड जिसके एक से ज्यादा ऑप्शन अवेलेबल हो और लिमिट ना हो, दिस इज व्हाट इंटेंडेड, एंड व्हिच हैज अ लिमिट इन आंसर्स और इन एस्पेक्ट्स, दिस इज व्हाट ब्रैकेटेड. सो टॉसिंग अ कॉइन, व्हाट डू यू थिंक, किसमें रखेंगे आप? ब्रैकेटेड. ओनली टू ऑप्शंस मस्ट बी देयर, बिल्कुल ठीक, इधर हेड और टेल. और जिसमें कोई ऑप्शंस, जैसे मैंने कहा वेदर इफ दे हैव सर्कुलेटरी सिस्टम और कंडक्टिंग सिस्टम, यस यार, किसी में वाटर है किसी में ब्लड है, फिर एक क्वेश्चन का दूसरा क्वेश्चन, फिर दूसरे क्वेश्चन का एक और क्वेश्चन, मतलब वो लीड अपने आप में दो एस्पेक्ट में डिवाइड होती हुई नहीं दिख रही. सो दैट इज व्हाट इंटेंडेड और लिमिटेड है, तो दैट इज व्हाट ब्रैकेटेड. दो इट इज नॉट गिवन इन योर एनसीईआरटी बट रेजोनाइट्स मस्ट नो, क्योंकि यू शुड बी अ प्राउड रेजोनाइट, बिकॉज केवीपीवाई में कभी पूछा जा सकता है. तो मैं यहां ये लिख देता हूं इंटेंडेड मोर ऑप्शंस या मेनी आंसर्स, मेनी आंसर्स, और इसमें लिमिटेड. परफेक्ट. ऐसा की और कपलेट होता है, इसीलिए इसको एनालिटिकल कहा जाता है, इसीलिए इसको एनालिटिकल कहा जाता है, क्योंकि इससे आंसर जल्दी मिल जाता है. जहां ये क्विक रेफरेंस दे रहा था आपको हर्बेरियम, वो एनालिसिस दे रहा है आपको. जहां ये प्लांट और एनिमल का दोनों का प्रिजर्वेशन दे रहा है, ये होल बॉडी भी प्रिजर्वेशन हो सकता है, ये प्रेज्ड होता है. जूलॉजिकल पार्क में सब लाइव होता है, बॉटनिकल गार्डन में सब लाइव होता है, सबके अपने अपने इंपॉर्टेंस, सारे टूल अपनी अपनी जगह पर, बड़े इंपॉर्टेंट टूल्स हैं, है ना. मतलब यहां इंटेंडेड में मैंने क्या लिखना चाहिए, टेक्निकली इनफाइनाइट चॉइसेस फॉर अ लीड, इनफाइनाइट चॉइसेस फॉर अ लीड, लिमिटेड चॉइसेस फॉर अ लीड. परफेक्ट. परफेक्ट. यस सर. ओके. यस सर. यस. अब मैं आई एम गोइंग टू शेयर नीट पैराग्राफ. मैं क्यों इसे नीट पैराग्राफ कह रहा हूं, आपके ग्रुप पर ही क्यों शेयर कर रहा हूं, आपके ग्रुप पर इसलिए शेयर कर रहा हूं क्योंकि इसे आप मेरी एनसीईआरटी में मैंने जो हाईलाइट करके इंपॉर्टेंट लिखा है उसके हिसाब से नोट करें. देयरफॉर इंस्टेड ऑफ कि मैं आपको उसको बोलूं कि डिक्टेट करूं और लिखें, बेटर है कि आप इसको खुद से लिखें और इसको मैं शेयर करके स्क्रीन पर आपको एक्सप्लेन कर देता हूं. Okay, screen is visible? Yes, sir. Yes. Okay.
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैंने बड़ा इसको लिख रखा है, फ्लोरा मैनुअल्स। अभी तक अपन ने क्या पढ़ा, कीज पढ़ी, हर्बेरियम पढ़ा, बॉटनिकल गार्डन पढ़ा, म्यूजियम पढ़ा, जूलॉजिकल पार्क पढ़ा बच्चों, बट फ्यू मोर टूल्स आर देयर लाइक फ्लोरा मैनुअल्स, है ना, मोनोग्राफ, कैटलॉग्स आर सम अदर मीन्स ऑफ रिकॉर्डिंग डिस्क्रिप्शंस। ये करेक्ट आइडेंटिफिकेशन में मदद करते हैं, लाइक फ्लोरा, फ्लोरा कंटेन द एक्चुअल अकाउंट ऑफ हैबिटेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लांट्स। सीधा का सीधा स्टेटमेंट आया है 2015 या 16 की नीट में, व्हाट फ्लोरा डज, फ्लोरा कंटेन्स द एक्चुअल, अभी लिख डालिए लिखते बोलते बोलते, फ्लोरा कंटेन्स द एक्चुअल अकाउंट ऑफ हैबिटेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लांट इन अ गिवन एरिया। वो और क्या करता है फ्लोरा, इसी पर्टिकुलर एरिया में मिलने वाली प्लांट स्पीशीज का इंडेक्स भी देता है। परफेक्ट, नोट कीजिए इसको। Okay. Noted? Noted? Yes, sir. Yes, sir. अब उसका जो last statement है, मतलब flora जो है ये एक particular area का plant species का index भी बताता है, किसी given area में उस plant का actual habitat, habitat बन जाए वो कहाँ रह रहा है और वो plant कैसे कैसे distribute हुआ, किस किस लोकेलिटी में वो मिल सकता है। मैनुअल्स क्या करता है, मैनुअल्स इंफॉर्मेशन देते हैं उस प्लांट की स्पीशीज के नाम और उसके आइडेंटिफिकेशन का पर्टिकुलर एरिया में, और मोनोग्राफ क्या करता है, किसी एक टैक्सोन की इंफॉर्मेशन देता है। यानी देखिए क्वेश्चन कैसे देते हैं, वो क्वेश्चन देते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज यूजफुल इन प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन an identification of name of species, option flora, manual, monograph or catalog, kya hoga answer, kya hoga answer, manual, bolo sir, will you please pardon the question, following is useful in providing information for identification of name of species, और उसमें लिखते हैं मोनोग्राफ कंटेन्स इंफॉर्मेशन ऑफ वन टैक्सॉन, ट्रू और फॉल्स, फॉल्स, व्हाई इट इज फॉल्स, मैंने बोला वन टैक्सॉन, यहाँ एनी वन एक कर सकता है मोनोग्राफ, नाम ही है ना मोनो, मोनोग्राफ किसी एक टैक्सॉन, बस ऐसी छोटी छोटी गलतियां होती हैं बच्चों, जो मैंने आपसे कहा था ना कि आदमी जो है परफेक्ट। चलिए, सो आई होप दैट सॉल्व माय पार्ट माय डियर।
Just a minute. Okay, don't be unmute. Don't unmute. Okay, so finally this chapter is finished. Any doubt? Pura NCERT paltaiye bachcho acche se. Page number 1. Dekhiye NCERT is up yours. Page number 1. Any doubt? Page number 1, any doubt? Page number 2, any doubt? Yes or no, boliye. Page number 2, any doubt? No doubt. Page number 3, any doubt? Page number 4, any doubt? No, sir. Page number 5, any doubt? No. Page number 6, any doubt? Page number 7, any doubt? No, sir. Page number 8, any doubt? Page number 9, any doubt? Yes, sir. Page number 9, any doubt? Sir, can you tell the difference between species and genus once again? Yes, what is the question? Species and genus? Yes, sir. Species and genus. See, in a genus, there are so many species. Species, ek se zyada hoti hai genera mein. Like, ek se zyada genera hote hai family mein. Ek se zyada families hoti hai class mein. Like, aap meri class mein baithe hai, yahan lagbag 30 families hai. Gunjal family, Ghumre family, Bade family, Joshi family, Carpentis family, Zadao, Deshmukh, Pardeshi, and what not. A class. For example, maine liya. Ab us class mein jo families hain, un families mein bahut sare Kallu Pelwan can order for generas honge. Us family mein bahut sare generas honge. Wo family bahut badi hogi. Usme kuch generas honge. Us genera ki kuch apni apni species hongi. Got my point? Yes, sir. Page number 10, any doubt? No, sir. Until page number last. Yes, boliye. Sir, wo Kallu Pehlawan ka aap ek baar repeat karenge kya? Are, kaun bola? Sir, Arpit. Arpit, kya hi kar rahe ho? Kallu Pehlawan can order for gali, sadi, sabzi. OFGS. Kingdom, phylum, class, order, family, genera, species. Till page number 12, any doubt? No, sir. And finally, till page 14. Till 14, any doubt? No doubt. Okay. So, question number 1. Exercise question number 1. Why living organisms are classified? Jisko answer banega, raise your hands. Why living organisms are classified? Raise your hands. Gayatri, boliye. Sir, to make the study easier because we have a very huge biodiversity. Systematic approach of biology. Perfect? Yes, sir. Aisha, are you there, Aisha? Yes, sir. Aisha, why are the classification system changing every now and then? ये classification system बार बार change क्यों होते हैं? 50 साल पहले कुछ और था, अभी कुछ और है, आगे शायद कुछ और होगा. Why do you think?
Maybe because we keep discovering new organisms. Every day and every now and then, there may be some addition or deletion of species. Yaar sochiye na, dinosaurs khatam bhi to ho gaya. Nayi species discover hui, to dinosaur khatam bhi to ho gaya. So classification system should be needed to be changing every now and then. And the major factor, uske aage likhna padega aapko, evolution. Bahut sari species to evolution hokar kuch aur ban gayi. Like, ऐसा कहते हैं कि बर्ड्स आर ग्लोरिफाइड रेप्टाइल्स. ऐसा कहते हैं बर्ड्स आर ग्लोरिफाइड रेप्टाइल्स, यानी रेप्टाइल बर्ड्स किसी जमाने में किसी समय में रेप्टाइल्स हुए होंगे. फेदर्स डेवलप हो गए तो दे इवॉल्व एंड दे डेवलप्ड एज बर्ड्स. अर्लियर दे वर इन रेप्टाइल्स, नाउ दे आर इन एव्स. सो एवरी नाउ एंड देन द क्लासिफिकेशन सिस्टम शुड बी नीडेड टू बी अपडेटेड, है ना. तो वहां लिखना पड़ेगा आपको, एनसीईआरटी के जो डाउनलोडेड पेजेस हैं आपके पास उसमें लिख सकते हैं ड्यू टू इवोल्यूशन, नंबर टू ड्यू टू मोर डिस्कवरीज, है ना. चलिए आयुष घुमरे, आयुष आर यू देयर? यस सर. व्हाट डिफरेंट क्राइटेरिया वुड यू चूज टू क्लासिफाई पीपल दैट यू मीट ऑफन? व्हाट क्राइटेरिया यू विल चूज टू क्लासिफाई द पीपल दैट यू यूजुअली मीट और ऑफन यू मीट? Body characteristics or height, behavior qualities. किसकी height ज़्यादा है, किसकी height कम है? सबसे पहले तुम्हें लगा male और female, आयुष agree? Yes sir. Then आप मिलेंगे क्या वो is male or female के बाद whether he is adult or child? Perfect. फिर आप मिलेंगे उसके body physics से, मतलब is like कहना चाहिए very fair or very dark color wise. फिर आप बात करेंगे height wise, फिर आप बात करेंगे age wise, है ना. तो ऐसे different criteria you can choose to classify the people you often meet. Okay, I expect कि page number 15 की सारी exercise आप लोग solve कर लेंगे. And next chapter, क्या बताया था मैंने नेक्स्ट चैप्टर? व्हाट विल बी आवर नेक्स्ट चैप्टर? बताया था मैंने आपको बायो मॉलिक्यूल्स. आवर नेक्स्ट चैप्टर विल बी बायो मॉलिक्यूल्स एंड देन सेल डिवीजन एंड सेल एंड सेल डिवीजन. तो 11th का यूनिट नंबर आई थिंक 3 11 का यूनिट नंबर 1 का पहला चैप्टर मेरा डन हुआ, लिविंग वर्ल्ड. अब मैं स्विच कर रहा हूं यूनिट नंबर 3 बायोमॉलिक्यूल्स. परफेक्ट. उसके बाद सेल और सेल डिवीजन. चलिए, एनी डाउट टू एनीवन टेल मी, अदरवाइज आई एम गोइंग टू क्लोज द सेशन फॉर टुडे. सर कैन यू प्लीज एक्सप्लेन टैक्सोन? ओके, हू आस्क्ड? समीदा. समिता टेक्सोन आप मुझसे पूछना चाह रही हैं. परफेक्ट. टेक्सोन ना? Yes. क्या होता है बच्चों, जो कैटेगरी अपन बनाते हैं ना, टेक्सोन मींस होता है अरेंजमेंट, नॉमस मींस रूल, अरेंजमेंट अकॉर्डिंग टू रूल, दैट इज टेक्सोनॉमी. तो टेक्सोन या टेक्सा, ये जो कैटेगरीज है ना, किंगडम इज अ कैटेगरी, फाइलम इज अ कैटेगरी, दैट इज दे आर टेक्सोन. एक कैटेगरी है, एक रूल में बंधे हुए एक लेवल है, उसको मैंने कह दिया टैक्सोन. किंगडम क्या है, फाइलम क्या है, क्लास ऑर्डर फैमिली, लाइक दीज आर अ टैक्सोन. समिधा गॉट इट? यस सर. परफेक्ट. सो शुड आई क्लोज द सेशन? परफेक्ट. नेक्स्ट क्लास, only those will be allowed in the class who will be ready with completing their notes and exercise of chapter 1. Those notes I'll prepare a new group, that is assignment group. Us pe jiska assignment nahi aayega, he or she will not be
allowed to attend the class. So make sure कि मैं स्क्रीन पर सबके रजिस्टर देखता रहूं, उससे बेटर है कि मैं ये देखूं कि असाइनमेंट किसने नहीं भेजा मुझे. परफेक्ट. लाइक फॉर अ मोमेंट जस्ट कीप योर कैमराज ऑन एंड शो मी व्हाट यू हैव रिटन. कीप योर कैमराज ऑन. Keep your cameras on and show me what you have written today. Gayatri, Aisha, Samira, Anjali, Tanvi, Arpit, Kavya, Vaishnavi, Shreyas, Rashi. Show me your copies, what you have written. Kunjal. Swaraj. Tanvesh, Sayan Darbar. Okay, fine. Such assignments. Fine, fine. No problem. No problem. Arnita. Okay, fine. No problem. So, better ki main ek assignment group banaunga jisme hum log check karenge. Be ready. Sir. The another. Haan, boliye. Sir, we have to write the notes and question answers in one only notebook. Only one. Perfect. सारे क्वेश्चंस के आंसर नहीं लिखने बच्चों के. मुझे आपको टॉर्चर नहीं करना. आपको करना क्या है, जैसा मैंने कहा ना, क्वेश्चन वन था अभी, सिंपल सा क्वेश्चन था, बाय लिविंग ऑर्गेनिज्म क्लासिफाइड. इसको क्या ही लिखोगे? दे क्लासिफाइड फॉर अ सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ बायोलॉजी. टू मेक अ ह्यूज बायोडायवर्सिटी इन अ सिस्टमैटिक वे, वी नीड टू क्लासिफाई द ऑर्गेनिजम्स. तो एक लाइन में लिख के खत्म कीजिए. अपने को कंसेप्ट छूटना नहीं चाहिए बस. दैट इज माई मोटो. परफेक्ट. यस सर. So, good to close the session. Be ready with another download. Biomolecules के कुछ pages download करके रखिए NCERT के. पूरी NCERT कर ली होगी तो बस उतना प्रिंट आउट लेके रखिए और थोड़ा सा पढ़ के रखिए biomolecules. Then we'll start. All the best. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you, sir. Hello, sir. Thank you.